देखिए ये है हमारा चिकन टिक्का विद क्रीमी ग्रेवी बनकर तैयार हुआ है। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा, कमेंट करिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। वेलकम टू माय चैनल। आज की इस वीडियो में बनाएंगे हम चिकन टिक्का विद क्रीमी ग्रेवी। इसके लिए मैंने यहाँ लिया है चाट मसाला, काली मिर्च का पाउडर, ये है मेरा हरी मिर्च का पेस्ट, नमक, लहसुन अदरक का पेस्ट, दही और ये है मेरी पीली मिर्चें। सबसे पहले चिकन को मैरिनेट करेंगे। यहाँ मैंने 1 किलो चिकन लिया है, इसको हम सबसे पहले मैरिनेट करेंगे। तो इसके लिए देखिए यहाँ मैं काली मिर्चें, वन टीस्पून हम लहसुन अदरक का पेस्ट यूज़ करेंगे, नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट, चाट मसाला, पीली मिर्चें, और दही। आधा दही यूज़ कर रही हूँ मैं इसमें, आधा अपनी ग्रेवी में यूज़ करेंगे। आधा किलो दही था ये मेरा, आधा यूज़ किया है मैंने। सबको मिक्स करेंगे। सारा बहुत अच्छे से मिक्स हो गया। इसे हम फोर्क से इस तरह करेंगे ताकि हमारा ये मैरिनेट अंदर तक हो, और इसको 2 घंटे के लिए हम छोड़ देंगे। ऐसा करने से चिकन जो है अंदर तक सॉफ्ट हो जाता है और इसका मसालों का टेस्ट अंदर तक पहुंच जाता है, तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। इसको अब हम 2 घंटे के लिए छोड़ देंगे। कि मेरे चिकन को मैरिनेट होते हुए 2 घंटे हो गए हैं। अब हम इसको एक कढ़ाई में डालेंगे। यहाँ मैंने एक कढ़ाई ले ली है, फ्लेम को हमने मीडियम किया है, और इसमें जो हम अपना सारा चिकन है वो इसमें डाल देंगे। फ्लेम को आप कम ही रखें। देखिए फ्लेम को हमने अभी कम ही रखा है, जब इसमें पानी आ जाएगा तब हम इसकी फ्लेम को बढ़ा देंगे। अब हमें इसको इसी पानी में, दही का पानी छोड़ेगी तो इसी में हम इसे गला लेंगे। तो हम इसको कवर कर देते हैं। इसको कवर करके अब हम थोड़ी देर इसे पकाएंगे। इसमें अभी काफ़ी पानी है। अब हम इसकी फ्लेम को हाई कर दें थोड़ा सा। हम अपना चिकन सारा इसी में गला लेंगे, हमें बाद में ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फ्लेम को बढ़ा दिया है, ड्राई हो चुका है और खूब गल भी गया है। अब हम इसको एक अलग बाउल में निकाल लेंगे, या आप इसको इसी में रहने दें, दूसरी कढ़ाई का यूज़ कर लें। तो हम दही लिया था, उसका आधा मैरिनेट में डाल दिया था, आधा मेरा बचा हुआ दही है। ये हरी मिर्च का पेस्ट है, ये मेरी एक लार्ज साइज़ की प्याज है, उसका मैंने पेस्ट बनाया है। यहाँ मेरी 250 ग्राम फ्रेश क्रीम है, यहाँ आप मलाई का भी यूज़ कर सकते हैं। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, और यहाँ मेरा 1 चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट है। अब हम इसकी क्रीमी ग्रेवी बनाएंगे। यहाँ मैंने एक पैन में ऑयल ले लिया है, अपना लहसुन अदरक डालेंगे। इसके बाद डालेंगे प्याज का पेस्ट, भून लें इसे। इसके साथ प्याज फ्राई हो चुकी है। इसके बाद हम अपना सारा दही इसमें डाल देंगे। इसे फ्राई कर लेंगे इसके साथ में। इसमें नमक डाल दें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। नमक हमने मैरिनेट करते टाइम भी डाला था, तो इसलिए ध्यान से डालें नमक। और हम इसमें मिर्च डाल देंगे, मिक्स कर लें। इसमें सिर्फ हम हरी मिर्च का पेस्ट यूज़ कर रहे हैं, इसी से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। इसमें अब हम अपनी क्रीम डाल देंगे, फ्रेश क्रीम। और अब हम इसमें डालेंगे अपना सारा चिकन डाल देंगे। चिकन हमारा पहले से गला हुआ चिकन है।
2 से 3 मिनट हमें इसे पकाना है। चिकन हमारा पहले से गला हुआ है, बस अब हमारा चिकन रेडी है 2 से 3 मिनट पकाने के बाद में। देखिए 2 से 3 मिनट हो गए हैं इसे पकते पकते। अगर आपको ज़रूरत लगती है, अगर आपकी ग्रेवी ज़्यादा गाढ़ी हो रही है तो आप इसमें दूध का यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर थोड़ा सा दूध डाल दिया है। बस हमारा चिकन टिक्का विद क्रीमी ग्रेवी जो है तैयार हो गया है। ये देखिए मैं अब इसको स्मोकी टच दूंगी, तो यहाँ मैंने एक एल्यूमिनियम की फॉइल से कटोरी बना ली है। अपना जलता हुआ कोयला इस पर रख देंगे। इस पर हम थोड़ा सा घी डाल देंगे और ये जो स्मोक उठेगी इसको हम फ़ौरन कवर कर देंगे। जितना हमें स्मोकी चाहिए इतनी देर के लिए हम इसको छोड़ दें और जब हम सर्व करें तो रिमूव कर दें। इसको अब हम रिमूव कर देंगे। देखिए हमारा चिकन टिक्का विद क्रीमी ग्रेवी बनकर तैयार हो गया है।